चैनल और वेलकम टू न्यू वीडियो गाइस। तो गाइस आज हम आप लोग के लेके आए हैं। देखो आज ब्लॉगिंग नहीं होगा, आज से आप लोग के लिए मेरे चैनल पे और अच्छा वीडियो आने वाला है। बाइक के बारे में वीडियो आएगा, बाइक बनते हुए, ठीक है। तो आज अपने पास आई है होंडा साइन 2000 आई के शॉप पे, होंडा साइन 2014 मॉडल जिसके इंजन में आवाज़ है। आप वीडियो देख लो, बिट्टू भाई ने वीडियो बनाकर मुझे भेजा था, ठीक है गाइस। नमस्कार, प्रणाम। मैं हूँ बिट्टू शर्मा और गाड़ी में प्रॉब्लम ये है कि गाड़ी कस्टमर बोले हैं मोबिल कम जा रहा है। तो मोबिल कमने का वजह ये है कि गाड़ी धुआं मार रहा होगा और कस्टमर हमको बोले हैं गाड़ी में पिकअप नहीं है। एक कस्टमर बोले कि इसमें पिकअप है नहीं जब भाई, तो उसको हमने ड्राइव मार चुके हैं। गाड़ी का क्लस्टर भी ज़्यादा मार रहा है, प्लस गाड़ी धुआं भी मार रहा है बहुत ज़्यादा। आप देख सकते हैं गाड़ी में बहुत साउंड भी है, टाइम चलता साउंड है, प्लस पिस्टन का। मैं आपको एक बार स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। देख सकते हैं साउंड, ये आवाज़ सुन सकते हैं, आवाज़ कितना है। तो आप देख चुके हैं और इसको अब हम खोलने वाले हैं इंजन को, और बाद बाकी में नेक्स्ट वीडियो में आपको दे रहा हूँ कि कैसे कहाँ होगा। इंजन खुलने के बाद बताएं क्या प्रॉब्लम है नहीं है और कस्टमर को डिसीजन देंगे, ठीक है। वीडियो आप देख लिया होगे। अब बिट्टू भाई उसका बाइक को खोल रहे हैं, ठीक है। चलो तो अब आगे दिखाते हैं। आगे तो देखो, ये रही अपनी बाइक जो अभी यहाँ पे काम होने आई है। और बिट्टू भाई ने इसके सारे पार्ट पुर्जे अलग खोल दिए हैं, खोल के रख दिए हैं और आपको दिखाते हैं गाइस। ये रहा इसका इंजन, अभी पता नहीं चल रहा होगा, जब असेंबल होगा तो पता चला जाएगा वो कि इसमें पहले के साउंड में और अभी के साउंड में क्या अंतर आएगा, ठीक है। और भाई इस सब को करने धरने वाला ये रहे भैया अपने ठीक है गाइस। तो चलो जब इंजन कैसा आएगा तो फिर आपको वीडियो दिखाते हैं। आज का जो आपको डेमो मिलेगा बहुत खतरनाक मिलने वाला है, देख लो भाई, अभी दिखाते हैं। साउंड पहले बहुत बुरा स्थिति था, अभी आपको बनने के बाद जब पूरा फिटिंग का असेंबल होगा उसके बाद आप देखिए क्या मतलब। देखो इस वीडियो में ज़्यादा मैं नहीं नजर आऊँगा, भाई नजर आएगा। ब्लॉगिंग में मैं नजर आऊँगा, ठीक है। और बस इतना ही नहीं यार, अगर किसी को बाइक बनवाना हो ना तो प्लीज़ कमेंट नीचे कर देना, बिहार में कहीं से भी हो। लोकेशन हुआ हाजीपुर डकुंगला रोड, IDBI बैंक के ठीक उसका अपोजिट मेरा दुकान हुआ, ठीक है गाइस। ऑटो सर्विस सेंटर मेरा दुकान का नाम है। सुन लो, कोई सा भी बाइक हो, स्पोर्ट्स बाइक हो, अगर किसी से नहीं बन रहा हो ना गाइस, यहाँ लेकर आना, गारंटी दे रहा हूँ बन जाएगा। कमांडो जब यहाँ बन गई तो कोई भी बाइक बन सकती है, ठीक है गाइस। तो ये देखो अभी इंजन वॉशिंग हो रहा है, ये वॉश होकर अभी आया है, सब कुछ साफ किया जा रहा है पेट्रोल से। जब असेंबल होगा तो चलो वीडियो में असेंबल होते हुए आपको इंजन दिखाते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको साउंड सुनाएंगे कि कैसी है, ठीक है गाइस। चलो मिलते हैं आगे वीडियो में। इस गाड़ी का देखे हैं इंजन खुला हुआ था, अभी वॉश हो रहा था थोड़ी देर पहले, और वो इंजन असेंबल हो रहा है। वो गियर पे इंजन है और इसको हम असेंबल करने जा रहे हैं। ये रहा क्रैंक जिसमें आवाज़ था पूरा खटखट, उसका वजह से पूरा इंजन में साउंड आ रहा था, और ये लेथ पर से काम होकर आ गया है, पूरा असेंबल हो गया है और इंजन असेंबल करने जा रहा है फाइनली। प्रॉपर तरीके से जब भी इंजन फिटिंग करे तो क्रैंक को प्रॉपर तरीके से बैठा कर एक बार राउंड करके चेक कर ले कि राउंड हो रहा है कि नहीं। पूरा असेंबल हो पूरा फाइनली। हथौड़ी वगैरह से कुछ भी ठोके नहीं, ठीक है। पहले कुछ करें हाथ से प्रॉपर तरीका से, फिर क्रैंक को राउंड करके चेक कर लें कि राउंड हो रहा है कि नहीं प्रॉपर। गाइस भाई का कहना है कि हथौड़ा का यूज ना करें, ठीक है। हाथ से यूज करें और क्रैंक को मूव करके देख ले कि वो प्रॉपर मूव कर रहा है कि नहीं। ये रहा गियर शाफ्ट, जो आप गियर चेंज करने के लिए आपका ये काम करता है, और इसको इंस्टॉलिंग करते हैं। ये आपका किक्स जो हम लोग मारते हैं तो किक इस सपोर्ट घुमाता है, इसको हाजिंग घुमाता है क्रैंक को। किक यूज होने के बाद इंजन वगैरह हम लोग सेट कर देते हैं।
कभी भी फिटिंग करें तो प्रॉपर तरीक़ा से देख ले लॉक बैठा हुआ कि नहीं, इसको राउंड करके चेक कर लें। अब ये रही हाउसिंग, क्लच हाउसिंग। और जब भी इंजन फिटिंग करें इसको चेक कर ले, ज़्यादा प्ले नहीं होना चाहिए, माइनर प्ले है, इससे कोई इशू नहीं है। क्लच हाउसिंग का 20 मिनट वाशर रहता है, देखिए आपका ये वाशर है। जब भी इंजन फिटिंग करें तो ओरिजिनल कोशिश करें, ओरिजिनल स्पेयर डालने का। क्लच का पूरा असेंबल हो चुका है, क्लच कवर इंस्टॉल होगा फाइनली। ध्यान रखिएगा 3 बोल्ट यहाँ का छोटा रहता है, बाद बाकी सब सेम साइज रहता है। कितने मिस्त्री लोग बोलते हैं बड़ा छोटा इधर उधर लगा देते, चेम्बर अंदर से फट जाता है और इंजन वाइज लीकेज होने लगता है। और बार बार लोग बोलते हैं कि लीकेज प्रॉब्लम है, लीकेज प्रॉब्लम है। यार कैसे मिटेगा लीकेज प्रॉब्लम? पहले से ही गलती हो चुका रहता है, तो चीज़ को सावधानी होकर काम करें। का स्टॉपर पट्टी है जो कि क्रैंक को इधर जो पल्स है ये उस स्प्रिंग से लॉक करके रखे रहेगा, ठीक है। और यहाँ पे बुश इसमें ऑलरेडी पहले से लगा हुआ है, इसको निकाले नहीं है। स्प्रिंग रहेगा आपका और एक पत्ती रहेगा, जो कि देख सकते हैं पत्ती किस तरह से है। और बैठाने समय सावधानी से बैठना है। टाइमिंग चेक वगैरह सब इंस्टॉल हो चुका है और फाइनली हम मैग्नेट को फिटिंग कर रहे हैं। प्रॉपर जब भी फिटिंग करें तो मैग्नेट अभी देख ले क्रैंक में है या नहीं है। और इसमें एक कैच बेयरिंग होता है, सेल्फ पॉइंट पे इसका अंदर लगा हुआ और पिनियन है उसका, और एक कैच बेयरिंग रहता है जो साथ में फिटिंग रहता है। नया ब्लॉक किट है और इसमें पूरा किट ही है। ये इसमें इस डब्बा में रिंग है आपका, ब्लॉक पैकिंग, हिट पैकिंग, इसमें पिस्टन है और इसमें व्हील का लॉक है, ये पिस्टन का साइलेंसर गैस्केट है। ये आपका पूरा असेंबल ब्लॉक किट है, इसमें ब्लॉक है और पूरा टोटली इसमें का किट है। हमें अब इसको असेंबल करके दिखाते हैं। ओरिजिनल जो भी ब्लॉक होता है उस पर अपना कंपनी पार्ट नंबर दिए रहता है, क्लोज से दिखाइए। और इसमें पार्ट नंबर दिए, ओरिजिनल का पहचान है। प्लस इसका जो अंदर का बोर्ड है ना, इसका इतना फिनिशिंग रहता है लोकल ब्लॉक में और ओरिजिनल में। कंपनी फुली चेकअप करके देती है वहाँ पूरी। हाय गाइस, तो आप देख सकते हैं इंजन असेंबल हो चुका है। अब इसका जगह पे फिटिंग का काम है, ठीक है। तो चलो आपको फिटिंग दिखाते हैं इसका, उसके बाद इसका साउंड सुनाएंगे कि पहले में और अब में क्या फ़र्क है।
भाई guys, देखो बहुत लोग टिप खरीदते हैं क्या ना मोबिल डालने के लिए, लेकिन भाई ने देखो जुगाड़ क्या दिखा रहा एक है। सिंपल सी पुराने सा मोबिल का डब्बा है और स्कूटी वाल का। हाँ, इसमें हाथ उसका कट कर दिया हूँ। कटिंग करके दिखाओ भाई, ऊपर नजदीक करके दिखाओ बिट्टू भाई कैमरा के पास। पूरा कटा हुआ है, कैस्ट्रॉल इंजन ऑयल है। देख लो 800 ml का आता है, उसको मैं 50% इसको साइड कर दूंगा। देखो यार, कुछ जुगाड़ से भी काम होता है, ठीक है। मतलब फुली देसी जुगाड़। आपको कोई जरूरत नहीं है कि खरीदना होगा, और आपको यहाँ खरीदना नहीं होता टेंशन कितना नहीं हो जाता कि कैसे इंजन ऑयल डालेंगे, जगह नहीं है। अरे यार आपके खुद जगह है, देखो ढूंढो उसको कहाँ पे है। ऐसा आप लोग कबाड़ी में फेंक देते हो, देखो इसका यूज भी कर सकते हैं। प्रयोग करो, काट दो और उसको सिंपल ही, कोई पैसा नहीं लगेगा, घर में ही सब सामान है। एकदम इजीली देखो कितना रिलैक्स, मतलब जिधर मूव करना हो आप करके जा सकते हो। चलो भाई डालो। हाँ गाइस, तो देखो इंजन सेट हो चुका है, बाइक स्टार्ट भी हो चुका है। पहले के साउंड में और अब के साउंड में आपको फर्क नजर आएगा। चलो बिट्टू भाई स्टार्ट करो। साउंड सुन सकते हैं, पहले इसी जगह का साउंड था, बहुत बुरा स्थिति था। अभी का जो साउंड एकदम साउंडलेस है गाड़ी, कोई साउंड नहीं। यहाँ से पहले धुआं मार रहा था, अभी कोई धुआं नहीं। हाँ गाइस, तो देखो बाइक अब पूरा असेंबल हो चुका है और साउंड सुन सकते हो। अब ये गियर बॉक्स सही फिटिंग हो रहा है, प्रॉपर गियर ले रहा है या नहीं, उसको हम लोग यहीं पर पहले ट्राई मार लेते हैं। क्योंकि रनिंग अवस्था में क्या होता है कि चेक करने के दौरान कहीं गियर पिनियन टूट जाए, इस वजह से हम लोग इसी जगह पर पहले फाइनली चेक कर लेते हैं। देख सकते हैं, एक डाउन हुआ सब, 1 2 3 4 नंबर पूरा प्रॉपर ले लिया गया, डाउन हुआ, कोई इशू नहीं है। ओके अब हम चेक करने इसको निकाल रहे हैं। बाइक बन चुका है, पूरा इंजन का वर्क हुआ है और बाइक में पहले साउंड था, अब साउंड नहीं है, ठीक है। पहले स्मोक आता था, अब स्मोक भी नहीं है। तो गाइस ऑलमोस्ट 8 to 10,000 के बीच में पैसा लगा है, पूरा मैं बता नहीं सकता। अगर आपको बाइक बनाना हो तो आके यहाँ बना सकते हो, कोई सा भी बाइक हो यहाँ पे आकर बना सकते हैं, ठीक है गाइस। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक और शेयर करना गाइस। दोनों भाई हर समय आप लोगों का सामने नजर आएंगे, और भाई सब कुछ यही है, हम बस रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, ठीक है। ऐसा कुछ है, सब भाई का दिन है जो कि हम यहाँ। ठीक है गाइस, प्लीज लाइक कर देना। बाय बाय।